हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ऑफ रनिंग हार्ट्स। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब स्वस्थ हों, मस्त हों और तंदुरुस्त हों। आज आपके साथ एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ फॉर थ्रॉट इन्फेक्शन, फॉर कफ, कोल्ड, खांसी, ज़ुकाम, सब चीज़ों के लिए जो हमारे 12 मंथ्स बच्चों में बड़ों में चलता ही रहता है। जस्ट इन चेंज ऑफ सीज़न में हो जाता है, किसी के साथ बैठ गए, कोल्ड हो रखा है उनसे हो जाता है, कुछ ठंडा खा लिया बच्चों ने उनसे होता है। तो ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए बहुत अच्छी होम रेमेडी है जिससे आपको विद इन 3 to 4 डेज़ बहुत रिलीफ मिलेगा। इनफैक्ट फर्स्ट डे में आप काफ़ी रिलीफ फील करेंगे और 3 to 4 डेज़ में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमारे को चाहिए सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट्स। वो फर्स्ट इंग्रेडिएंट इज़ जैगरी, दैट इज़ गुड़। गुड़ लेंगे हम। आप पूरा से सॉलिड पीस ले सकते हैं या फिर आप उसको क्रश या ग्रेट करके ले सकते हैं। सेकंड हम लेंगे इसके साथ अदरक, जिंजर। अदरक को इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे और उसका जूस निकाल लेंगे। किसी स्ट्रेनर से या ऐसे ही प्रेस करके आप इसका जूस निकाल सकते हैं। इसका हमारे को जूस चाहिए होगा। एंड आवर थर्ड इंग्रेडिएंट विल टेक हल्दी, दैट इज टर्मरिक पाउडर। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ जो है बहुत हेल्प करती हैं इन्फेक्शन से फाइट करने में। एंड द फोर्थ इंग्रेडिएंट इज़ अजवाइन। अजवाइन लेंगे हम इसमें ऑलमोस्ट 1 to 2 टीस्पून्स। सिर्फ ये 4 इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे पास, जैगरी, जिंजर, टर्मरिक पाउडर एंड अजवाइन। ये 4 चीज़ों से हम एक सिरप रेडी करेंगे जो बहुत बेनिफिशियल है। सो लेट्स प्रिपेयर। सबसे पहले एक पैन में हम 1 कप क्रश्ड गुड़ को मेल्ट करेंगे। जब ये बॉईल होने लगे तब उसमें 1 टीस्पून हल्दी का ऐड करेंगे और उसके बाद हाफ कप जिंजर जूस ऐड करके इसे बॉईल करेंगे। जब ये बॉईल हो जाए तब इसमें 1 टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे और एक बार फिर से इसे बॉईल करेंगे। आफ्टर 1 or 2 मिनट्स ये इस तरीके से एकदम थिक कंसिस्टेंसी का हो जाएगा। इट मीन्स ये अब रेडी है टू स्टोर। अब आप इस सिरप को एक ग्लास बोल में ट्रांसफ़र कर सकते हैं या किसी ग्लास जार में ट्रांसफ़र करके रख सकते हैं। अब देखिए इसकी इस तरीके से कंसिस्टेंसी रहती है। विंटर्स में थोड़ा सा थिक और ज़्यादा हो जाता है। अब तो रीमेल्ट इसको थोड़ा सा वापस से मेल्ट कर सकते हैं और फिर वापस इसको कंज्यूम कर सकते हैं। बस इसी तरीके से इसमें आप प्लीज़ कोई एलोपैथिक सिरप्स ना यूज़ करें, ये होम मेड सिरप यूज़ करें और ये बहुत ही अच्छा है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हर एज का पर्सन इसे ले सकता है, बच्चे भी और बड़े भी। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। आप प्लीज़ अपने घर में इसे ट्राई कीजिए, यूज़ कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्रेस बेल आइकन।